check the mic and make sure it sound right, boys. ओहो, चलो मैंने एक कार तो खरीद लिया, लेकिन इस पे तो मैं फिट ही नहीं हो रहा। अभी क्या करूं? ओहो, मेरा तो पूरा लॉस ही लॉस हो गया। ओहो। Oh no! वाह बंटी, बंटी तुमने ये कार कहाँ से ली? अरे बबलू, पूछो ही मत, मेरा तो किस्मत ही खराब है। मैंने एक कार तो ले ली, लेकिन इस पे तो मैं फिट ही नहीं हो रहा। अभी क्या करूं? ओहो, ऐसा है क्या बंटी? सो सैड। तो फिर ना, अब एक काम करो, तुम मुझे तुम्हारी कार दे दो, मैं तुम्हें पूरा पैसा दूंगा, तुम नया खरीद के लेके आना। क्या बोलते हो बंटी? ओहो, ऑलराइट बबलू, ऑलराइट, चलो फिर, मुझे मंजूर है। ये दैट्स लाइक माय गुड फ्रेंड। बताओ अभी हाउ मच आई नीड टू पे? ओहो बबलू, इतना जल्दी भी क्या है? Come in the evening to my house. We will talk, okay? For now, bye bye. See you in the evening. Okay, bye bye. My best friend Bunty. Wow, I got a new car. Let me give a test drive. Wow. चलो चलो, चलते हैं अभी।